मध्य प्रदेश में खांसी की दवा पीने से बच्चों की मौत की घटना के बाद झारखंड सरकार अलर्ट मोड पर है। शुक्रवार को स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर इरफान अंसारी ने रांची के अल्बर्टिका चौक स्थित जय हिंद फार्मा का औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान मंत्री ने करीब 20 खांसी के सिरप और कई दवाइयां जांच के लिए जब्त की। डॉक्टर अंसारी ने स्पष्ट कहा है कि जनता की सेहत से खिलवाड़ करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा। उन्होंने सभी मेडिकल दुकानों को बिना बिल दवा देने की सख्त हिदायत दी है। मंत्री ने चेतावनी दी है कि अगर जाँच में किसी भी तरह की गड़बड़ी पाई गई तो संबंधित दुकानों और सप्लायर्स पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। स्वास्थ्य विभाग अब राज्य भर में फार्मेसी निरीक्षण अभियान चलाने की तैयारी कर रहा है ताकि मिलावटी या प्रतिबंधित दवाओं की बिक्री पर रोक लगाई जा सके।